क्या है हमारे पास में? पालक पनीर। तो भाई आज हमारे पास में टेस्टी पालक पनीर और इसका होने वाला है धमाका। तो फटाफट से हम चैनल को शुरू करते हैं। अब वेट नहीं हो रहा है भाई, इतनी टेस्टी हमारी पालक पनीर हमारे सामने पड़ी हुई है। तो फटाफट से उसको स्टार्ट। टाइम हो गया स्टार्ट। आप कमेंट में बताइए कौन जीता है। फिलहाल जीते तो हमारे ब्रांड भाई 2 मिनट 47 सेकंड में हमारा चैलेंज खत्म हो गया आज। तो आप जान सकते हो क्या ही स्पीड थी भाई आज तो। एंड गर्मी तो इतनी हो रही है फिलहाल, कुछ आप देख सकते हो, कुछ कहने की बात है नहीं। तो फटाफट से भाई सब्सक्राइब कर लो हमको, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है तो कुछ तो करना पड़ेगा यहाँ पे। एंड अगर आपको चैलेंज अच्छा लगा हो तो भाई लाइक ज़रूर करना। एंड आज का स्कोर आप यहाँ पे दिख जाएगा, फटाफट से देख लेना। आज गर्मी बहुत है तो ज़्यादा बोलने की हिम्मत भी नहीं हो रही है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है आज। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द। आप अपने फटाफट से हमको सब्सक्राइब कर दीजिए एंड अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखिए। हम आते हैं बहुत ही जल्द, तब तक के लिए बाय।